हेलो गाइस, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल फ्लाइंग शॉट इन जून में। तो आज की हम इस वीडियो में बात करेंगे दिल्ली हाई कोर्ट के पर्सनल असिस्टेंट और सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के स्टेज 1 एग्जामिनेशन की। तो देखिए, आज की डेट का ये नोटिस है, एनटीए की वेबसाइट पे आपको ये मिल जाएगा। ये नोटिस सिर्फ और सिर्फ सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के टायर 1 यानी कि इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग है। देखिए, इसमें आपको सिटी जहाँ पर आपका टाइपिंग टेस्ट कराया जाएगा और डेट वो आपको दी गई है। टाइपिंग टेस्ट आपका 2 जुलाई यानी कि सिर्फ एक दिन कंडक्ट कराया जाएगा और 2 सेंटर्स हैं इसके, नोएडा और गौतम बुद्ध नगर। ठीक है, यूपी में नोएडा और गौतम बुद्ध नगर, इन 2 ही सेंटरों में आपका जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट कराया जाएगा। और ये सीनियर पीए के लिए है। पर्सनल असिस्टेंट या फिर पीए के लिए जो आपका टाइपिंग टेस्ट है वो इसके बाद अनाउंस किया जाएगा। सो जैसे ही वो भी डिक्लेयर होता है मैं आपको ज़रूर प्रोवाइड कराऊँगा।